वेलकम टू माय चैनल शहजाद फार्मेसी। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम एक ज़बरदस्त नेचुरल सिरप जो कि निज़ाम तनफ़्फ़ुस की सेहत को बेहतर बनाने के लिए, ख़ुसूसन गले की बीमारियों के लिए, खनाक की बीमारी जो आजकल आम फैल रही है, बेशुमार फ़वाइद के साथ लसानी का तूत स्याह प्लस मलट्ठी का रिव्यू करेंगे। आज की वीडियो में आपको तूत स्याह प्लस मलट्ठी की प्राइस, इसके यूजेस, बेनिफिट्स, किन सूरतों में इस साइड इफ़ेक्ट्स कर सकता है और उसको इस्तेमाल करने का सही तरीका और मिकदार खुराक के मुतल्लिक बताऊंगा। इससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि नए दोस्त चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। ब्रांड नेम इसका तूत स्याह प्लस मलट्ठी है। लसानी फार्मा इसको तैयार करता है, जिसकी अदवायात बहुत ही मुफीद और रिजल्टेबल होती हैं। 120 मिलीलीटर पर यह सिरप मुश्तमिल होता है और उसकी कीमत की बात कर लें तो 160 रुपए में ये आपको हर मेडिकल स्टोर, जनरल स्टोर, पंसार स्टोर से मिल सकता है। तूत स्याह प्लस मलट्ठी और भी कंपनियां तैयार करती हैं। खरीदते वक्त लसानी वाला सिरप ही खरीदें, इसका रिजल्ट ज्यादा अच्छा होता है। तो अब बात कर लें तूत स्याह प्लस मलट्ठी के इंग्रेडिएंट्स की, तो ये सिरप मलट्ठी और तूत स्याह पर मुश्तमिल होता है। अब बात कर लें इस सिरप के यूजेस, बेनिफिट्स की। दोस्तों, अगर आप गला बैठने, खांसी या सांस की तकलीफ से परेशान हैं तो ये सिर्फ एक हर्बल टॉनिक है जो सिर्फ नेचुरल अज्जा पर मबनी है और आपकी सेहत को बेहतर बनाने के लिए एक लाजवाब तोहफा है। तूत स्याह बलगमी खांसी या खुश्क खांसी के इलाज में फौरन अपना असर दिखाता है, क्योंकि इसमें मलट्ठी खांसी और गले की तकलीफ के लिए बहुत ही पुराना हर्बल है और ये सिरप खांसी की शिद्दत को भी कम करता है। उसके मुसलसल इस्तेमाल से खांसी ठीक हो जाती है। तूत स्याह गले की सोजन को कम करता है, गले की दर्द को खत्म करता है, गले को साफ करता है, आवाज को बेहतरीन बनाता है। इसलिए अगर आप आवाज का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं, चाहे आप टीचर हों, सिंगर हों या स्पीकर, तो ये सिरप आपके लिए जबरदस्त है। उसके अलावा ये इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है बिना किसी साइड इफेक्ट के। उसके अलावा इसका इस्तेमाल फेरिंजाइटिस में किया जाता है। फेरिंजाइटिस सोर थ्रोट या गले की सोजिश को कहते हैं। उसके अलावा इसका इस्तेमाल हॉर्सीनेस, जिसे डिस्फोनिया भी कहा जाता है। डिस्फोनिया एक आम मसला है जब आपकी आवाज मामूल से ज्यादा नरम होती है या आपको तंग लगती है या मामूल से ज्यादा कम आवाज आती है, तो इसमें तूत स्याह एक मुफीद सिरप साबित हो सकता है। उसके अलावा इसका इस्तेमाल ब्रोंकाइटिस में किया जाता है। ये एक ऐसी हालत होती है जब फेफड़ों में हवा की नाली, जिसे ब्रोंकियल ट्यूब कहते हैं, इसमें सोजिश हो जाती है जो खांसी का सबब बनती है और फेफड़ों में ज्यादा बलगम बनती है। सांस की नाली को आराम पहुंचाने के लिए, बलगम को खारिज करने के लिए ये एक बेहतरीन सिरप है। इस सिरप के साइड इफेक्ट्स की बात कर लें तो ये एक नेचुरल सिरप है। इसके साइड इफेक्ट्स देखने में नहीं आए हैं, लेकिन जब आप उसकी ओवरडोज करेंगे तो आपको मतली या उल्टी की कैफियत बन सकती है, डायरिया का मसला बन सकता है, स्किन इचिंग या एलर्जी का मसला बन सकता है। इस सिरप की एहतियाती तदाबीर की बात कर लें, अगर आप प्रेगनेंसी की हालत में हो या बच्चे को दूध पिला रही हो तो डॉक्टर के मशवरे से ही इसका इस्तेमाल करें। इस सिरप के तरीका इस्तेमाल और डोज की बात कर लें तो इस्तेमाल से पहले आपने शीशी को अच्छे तरीके से हिला लेना है। बड़ों के लिए 10 मिलीलीटर यानी कि एक बड़ा चम्मच या छोटे 2 चम्मच, और बच्चों के लिए 5 मिलीलीटर चाय वाला चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा या अपने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करना चाहिए। तो उम्मीद है आज की इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर दें, दोस्तों तक शेयर करें। तूत स्याह के मुताल्लिक कोई सवाल हो तो कमेंट में अपनी राय का इजहार करें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।